الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة الخلق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إلا الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى أعدت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر وقال صلى الله عليه وسلم موضع صوت من الجنة خير من الدنيا وما فيها
اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك ونبيك ونجيك محمد أحمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه. انسانی تخلیق اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ایک کرشمہ ہے. مخلوقات جتنی ہیں ہر مخلوق اپنے وجود میں حق تعالیٰ کی قدرت کا ایک معجزہ ہے، کیونکہ اس جیسی مخلوق کوئی پیدا نہیں کر سکتا، اور تمام صلاحیتیں اور قوا اس کی تخلیق سے عاجز اور بے بس ہیں. مخلوق مخلوق کی حیثیت سے قدرت کا کارنامہ ہے اور بہت بڑا کرشمہ ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں مخلوقات کے خلق کو اپنی خدائی اور یکتائی کی دلیل کے طور پر ذکر کیا ہے. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ، اور مختلف مقامات پر خلقکم وما تعملون، اس نے تمہیں بھی پیدا کیا ہے اور جو تم بناتے ہو یہ بھی حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی تخلیقی کرشمے کا ایک پرتو ہے اور عکس ہے. سورۃ دہر میں عجیب شان سے فرمایا کہ اس انسان پر ایک وقت ایسا آیا ہے کہ یہ قابل ذکر نہیں تھا. هل أتی علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا، کیونکہ انسانی افزائش ایک مخلوط مادے سے، یخرج من بین الصلب والترائب، جو خواتین کی چھاتیوں سے اور مردوں کی پشت سے چلتا ہے، اس کے لیے کرایات تو آتے ہیں لیکن صریح الفاظ نہیں بولے جاتے ہیں. بہت شدید ضرورت ہو ممنی یمنا پر بتایا جاتا ہے. اگر انسان کی اس سے بھی زیادہ پہلے افزائش بتائی جائے تو کچھ اناج، کچھ خوراک متعوم اور مشروب مرد اور زن نے استعمال کیا ہے، اور اس سے خون بنا ہے اور خون سے پھر مادہ تیار ہوا ہے، اور مادے میں یہ تاثیر رکھی گئی ہے کہ اس سے ایک اور خلق کی حیات ہو گئی ہے، اور اس سے بھی آگے چلیں گے تو زمین کے اندر اناج، زمین کے اندر فصل، اور مختلف قسم کے انسانی خوراک کی جو صلاحیتیں ہیں، کئی اس میں ریت کی آمیزش ہے، کئی مٹی کی آمیزش ہے، پانی تو ہے ہی بنیاد، بعض فصلوں کو کھاد دیا جاتا ہے، بعض فصلوں کو خون دیا جاتا ہے، اور زمینی حصے بن کر اس سے پھر حیاتی مادے پیدا ہوتے ہیں، اور وہ حیاتی مادے کہیں درخت کی شکل میں، کہیں پھول کی شکل میں. اللہ قرآن میں اس کا ذکر کرتا ہے تو ینبت الزرع، فصلیں اور اناج بتا دیتا ہے کہ زمین سے سب چیزیں پیدا ہوتی ہیں لیکن زمین خود پیدا نہیں کر سکتی، آسمان سے بارش آتی ہے لیکن خود نہیں آ سکتی. انزل من السماء ماء، اس اللہ نے آسمان سے پانی برسایا. فاخرج لکم به من الثمرات، اس اللہ نے اس کے ذریعے زمین سے پھل پھول شگوفے کلیاں اناج ذات بہجن کریم بہترین رونق و خوشگوار
आला नस्ल के काबिल अक्ल शुर्ब तैयार फरमाया है। उससे आगे चलेंगे तो जमीन के मादों पर कलाम होगा, हयातियात के नबातात के उन अज्जाए सफूफ पर, सलाहियतों पर कलाम होगा जिससे आगे चलकर फसल बना, अनाज तैयार हो गया, वो इंसानी खुराक बना और उससे खून और मादा तैयार हो गया। हल अताल इंसान हीन मिन दहर लम यकुन शैयम मذकूरा, यकीनन आ चुका है इंसान पर एक वक्त ऐसा काबिल जिक्र नहीं था। जब ये पैदा होता है तो किस हाल में पैदा होता है, मां पर एक क्यामत गुजर चुकी होती है, अल्लाह ताला ने उसको नई जिंदगी दी होती है। वो कहते हैं कि एक शख्स के यहां बच्चे की विलादत हो रही थी, नेक आदमी था, अलहदा कमरे में बैठा था, अल्लाह ताला से खैर और आफियत मांग रहा था, तो अपने आप कह रहा था कि या अकेले ही रह जाऊंगा, या दो के दो रह जाएंगे या तीन हो जाएंगे। अगर बीवी मर गई तो या अकेले रह गया, और अगर बीवी बच गई बच्चा मर गया तो दो ही रह गए, और अगर दोनों ही मर गए तो ये फिर अकेले रह गया। अगर खुदा ने जिंदगी दी तो दोनों सलामत रहे, तीन हो जाएंगे। इस्लाम किस कदर शुक्राने का मजहब है। जब बच्चा पैदा हुआ और खैर वाफियत से छह दिन गुजर गए, सातवां दिन हुआ तो कहा कि अब इस बच्चे के साथ जो दुनिया में बलियात आई है, आफात आई है, हदीस में है हर हर बाल के साथ एक बला आती है, और यही बलाएं जब गालिब आ जाती है तो जज्जा और बच्चा दोनों मर जाते हैं। कुरान करीम में अल्लाह ने उस मौके पर कहा है सुम्म सबील यस्सरा, आने का रास्ता मैं आसान करता हूं। और हदीस में है कि मलाइक को कहा जाता है कि बच्चे को इतना छोटा कर लो जिससे ज्यादा छोटा मुमकिन न हो, ताकि मां को पैदाइश में ज्यादा गरानी पेश ना आए। और जब पैदा हो जाता है तो दूसरे फरिश्ते को कहा जाता है कि इसको खोल लो, फतबारक अल्लाह अहसनुल खालिकीन, अल्लाह ताला शान वाले कितने बेहतरीन पैदा करने वाला है। और अगर इस आसानी में थोड़ा सा फर्क आया, सुम्मा अमातहु फअकबरा, फिर वो मार देता है और कब्र में उतार देता है। और हर हिस्से के अहकाम मुस्तकिल है। बच्चा पैदा ना हुआ, मर गया, सिक्त कहते हैं इसको अरबी में, सिक्त। बाद रिवायात में है कि सिक्त भी क्यामत के दिन दौड़े लगाएगा, अपने मां बाप को तलाश करेगा। और बाज उलमा के हां अक्सर फतावा यही है कि जो दुनिया में सांस नहीं लाया उसके अहकाम नहीं है, अहकाम उसके हैं जो सांस लाया, यानी महसूस हुआ कि ये जिंदा था और फिर मर गया, पूरा मुकम्मल इंसान है अब, मुकम्मल इंसान। क्या मतलब? जल्दी उसको अजान देनी थी कान में, जल्दी उसको गुट्ठी देनी थी, ये इब्तदाई दो हक वाबस्ता हो जाते हैं। जैसे ही बच्चा पैदा हो जाए और उसको नहला ले पानी से, और नाम तजवीज पहले हो सकता है, तस्मिया बाद में होगा। तजवीज इसको कहते हैं कि पैदाइश से भी पहले कोई कहे कि खुदा ने बेटा दे दिया तो नाम मोहम्मद रखेंगे, खुदा ने बेटा दे दिया तो नाम अब्दुल्ला और अब्दुल रहमान रखेंगे। ये तजवीज है,
किसी बुजुर्ग से कहे कि आप कोई मुनासिब नाम तजवीज कर लें। नाम की तजवीज में बुजुर्ग की राय ही मोतबर है, ना तारीख निकालने की हाजत है, ना बाप और दादे के साथ पट्टी बराबर करने की जरूरत है, ना बहुत ज्यादा जिद्दत और मॉडर्नपन का शिकार नाम रखना है। कानू युसम्मूना बे अस्माए लंबियाए वलौलिया, कुरान मजीद में है कि हजरत मरियम को लोगों ने कहा या उख्त हारून, ए हारून की बहन। तो सहाबा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, हर हारून तो मूसा अलैहि सलाम के बड़े भाई थे और मूसा अलैहि सलाम और ईसा अलैहि सलाम की वालदा के दरमियान मसाफत है। इत्तेफाक से मूसा अलैहि सलाम के वालिद का नाम भी इमरान था और हजरत मरियम के वालिद का नाम भी इमरान था। तफसीर मदारिक में एक दोनों इमरानों में 1800 साल की मसाफत है। मूसा अलैहि सलाम के वालिद इमरान के 1800 साल बाद माई मरियम के वालिद इमरान पैदा हुए हैं, बहुत फासला है। तो सहाबा ने हजरत से पूछा कि हजरत मरियम को कैसे हारून की बहन कहा या उख्ता हारून। हजरत ने कहे जबरदस्त जवाब दिया, कानू ये जो लोग थे यो सम्मून अबना अहोम बे अस्माए लंबियाए वलौलिया, ये अपने बच्चों का नाम पैगंबरों के नाम पर और बुजुर्गों के नाम पर रखते थे। मालूम ये हुआ कि हजरत मरियम का भी कोई भाई पैदा हुआ है जो हारून नाम का है और ये नाम हजरत मूसा अलैहि सलाम के बड़े भाई हजरत हारून अलैहि सलाम के नाम पर रखा गया है। कितना बेहतरीन कायदा आपने जिक्र किया कि ये लोग बनी इसराइल जब ये अंबिया के मुत्तबे थे और सालिहीनी जमानत है तो अपनी औलाद का नाम पैगंबरों के और बुजुर्गों के नाम पर रखते थे। खुद आपका जब बेटा पैदा हुआ मारिया किप्तिया से तो आपने फरमाया उसम्मी है बेस्मे अभी इब्राहिम, मैं अपने रूहानी जद अमजद हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम का नाम इसको रखता हूं और इसका नाम इब्राहिम हो। हालांकि इब्राहिम गम का नाम है, सदमे का नाम है, परेशानी का नाम है। इब्राहिम हम वक्त परेशान सदमे में रहता है मगर अंबिया अलैहिस्सलाम गम और सदमे से डरते नहीं। उनको मालूम है कि ये दुनिया का मेवा और फल है, इससे बचना आसान नहीं। दरी दुनिया कसे बैगम न बशद अगर बशद बनी आदम न बशद, इस दुनिया में वो कौन होगा जो बगैर गम और फिक्र के होगा। ये सब तो हैवानात होंगे, इंसान को तो सुबह उठे तो शाम की फिक्र, शाम को सोने लगे तो सुबह की फिक्र, शादी से पहले और फिक्र, शादी के बाद और फिक्र, बच्चे नहीं है तो और अंदेशा, बच्चे होने लगे तो और अफकार और किस्म की तैयारियां। कुछ अफकार है उनके दरमियान में एक परिंदे को कफस में पिंजरे में बंद किया है। अब अगर अफकार नेक सिम्त के हैं तो अल्लाह उसके लिए काफी हो जाएगा और अगर अफकार गलत सिम्त के हैं तो गमों के हवाले हो जाएगा। तो दर बदर खाक बरसर हमेशा परेशान होगा। परेशान सब होंगे इस दुनिया में, अंबिया को कौम के ईमान का गम होता है। रब्बी इन्नी दावतु कौमी लैला व नहारा, देखो एक पैगंबर फरियाद कर रहे हैं, फलम यज़िदुहुम दुआई इल्ला फरारा, खुदाए मैंने अपनी कौम को सुबह शाम दावत दी, मेरी दावत देने से सिवाय नफरत के कुछ नहीं बढ़ा। कुल्लमा दाऊ तो हम लतफर लहुम जालू अस्वाबियहुम फी आज़ानिहिम वस्तगशौ थियाबहुम वसरू वस्तकबरू इस्तिकबारा,
ثم انی دعوتهم جہارا، پھر میں نے کھل کر دعوت دی، ثم انی اعلنت لهم واسررت لهم اسرارا، جن کو برسر عام سمجھانا مفید تھا ان کو کھل کر کہا، اور جن کے گھر جا کر رازداری سے سمجھانا تھا ان کو راز کے طور پر سمجھایا، سمجھایا کیا؟ فقلت استغفروا ربکم، میں نے کہا اللہ سے معافی مانگو، کفر و شرک سے توبہ کرو، ایک اللہ کو وحدہ لا شریک مان لو، فقلت استغفروا ربکم، میں نے کہا اللہ سے معافی مانگو، انہ کان غفارا، بے شک وہ بہت زیادہ معاف کرنے والے ہیں، معافی مانگے تو معاف ہو جاتا ہے وقت پر، جب زمانہ معافی کا ہو اور تمام عوامل اور دوائی گناہ کے موجود ہو، اور اس کے درمیان میں کوئی کہے کہ رب اغفر لی، یہ کہنا بھی بہت ضروری ہے، خدایا ہر طرح کے گناہ معاف فرما، خدایا کامل بخشش نصیب فرما، خدایا چھوٹے بڑے دیدنی نادیدنی ہر قسم کے گناہ معاف فرما، اللہ خوش ہوتا ہے اس سے. فقلت استغفروا ربکم، میں نے ان کو کہا معافی مانگو رب سے، سب سے بڑا جرم، سب سے بڑی اہانت وہ کفر و شرک ہے، سب سے بڑا جرم پیغمبر برحق کی نافرمانی ہے، انہ کان غفارا، بے شک وہ اللہ خوب بخشنے والے ہیں، معافی مانگو معاف ہو جاؤ. عجیب بات ہے کہ دیگر گناہوں میں تو شاید رکاوٹ ہو، لیکن بڑا گناہ جلدی معاف ہوتا ہے، جیسے کفر، جب زبان سے کلمہ توحید پڑھ لے اور دل سے کفر سے نفرت کر لے اور اسلام کی صداقت مان لے اور اعضاء اور جوارح سے اس کی تصدیق کر لے تو اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما لیتے ہیں. شریعت کا یہ حکم ہے کہ اگر 100 سال اور 200 سال کا ایک کافر بھی کلمہ پڑھنا چاہے تو آپ اسے روک نہیں سکتے، اجازت نہیں ہے کہ آپ اس کو کہے کہ کل مسلمان ہو جاؤ. یہ آج سے لے کے کل تک کا وقت کفر میں گزارنا یہ جائز نہیں ہے، ابھی اس کو کلمہ پڑھوا لیں، کل آپ اپنے بزرگ کی خدمت میں لے جائیں تاکہ وہ اور پختہ کر لے، پختگی کی تقریر کر لے، نصیحتیں فرما لے، اس کی صحبت اور مجلس میں دیر پائی اور خوشگواری بڑھے گی. لیکن کسی کو کفر میں رکھنا یہ اس سے زیادہ خطرناک ہے کہ آگ آج جلی ہے، لگی ہے، آپ بجھا کر رہے، مرض آج حملہ کر گیا اور آپ علاج کل کریں گے. اور علماء نے لکھا ہے کہ برائی میں دیر جائز نہیں ہے، علل فور اس کو چھوڑنا ضروری ہے. تو ایک پیغمبر خدا کے سامنے فریاد کر رہے ہیں، خدایا میں نے تو بہت دعوت دی اور میں ان کو دعوت دیتا ہوں اور یہ کپڑے لپیٹتے ہیں، کانوں میں انگلیاں ٹھونستے ہیں اور مجھ سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ آپ نے مجھے ان کی ہدایت کے لیے مبعوث کیا ہے اور میری ذمہ داری آپ نے مقرر کی ہے کہ میں ان کو صراط مستقیم تلقین کر لوں، ہدایت دے دوں. سب سے بڑی خیر خواہی مخلوق میں ایمان اور ایمان کے اعمال تلقین کرنے ہیں. اگر کسی کو میں یہ رومال دے دوں تو ایک دن پھٹ جائے گا، اگر یہ پگڑی دے دوں تو یہ بھی پرانی ہو جائے گی، اگر یہ جبہ پیش کر لو تو یہ بھی ایک دن استعمال کا قابل نہیں رہے گا. لیکن اگر اس کو مسئلہ سمجھ میں آ جائے اور ایک آیت اور حدیث اور دین کی بات اس کو سمجھ آ گئی تو وہ جیسے جیسے وقت گزرے گا اس کی پختگی اور اس کی عظمت بڑھتی جائے گی. لَن يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا، ایک طریق بخاری میں ہے، لَن يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا، ایک شخص کو بھی اللہ کی وجہ سے ہدایت دے،
خیر لک منہم النام، یہ بہت بہتر ہے تمہارے لیے دنیا کے سارے مال و متاع سے. مال و متاع کیا چیز؟ قل متاع الدنیا قلیل، فرمائے دنیا کا سارا ساز و سامان چند روزہ ہے. والآخرت خیر لمن اتقا، اور آخرت بہت بہتر ہے پرہیزگاروں کے لیے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جن کا وجود مسعود دنیا میں مبعوث ہوا، جن پر وحی دنیا میں آئی، قرآن دنیا میں دیا گیا، نبوت دنیا میں دے دی گئی، ایمان لانا دنیا میں فرض ہوا، قیامت تک آپ کی اطاعت و فرمان برداری فرض ہے. اور آپ جیسی بہترین زندگی نہ آپ سے پہلے کسی کو ملی نہ آپ کے بعد کسی کو ملے گی قیامت تک. مگر آپ کو کیا کہا؟ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، یقیناً آخرت آپ کے لیے اس دنیا سے بھی بہتر ہے. کیا چیز ہے وہ آخرت؟ کیا چیز ہے جس کے لیے فرمایا قرآن والی زندگی، ایمان والی زندگی، نبوت والی زندگی، باسط کی زندگی، جس میں ہر جن اور انس کو آپ کے دور سے لے کے قیامت کے آخری دن تک آپ پر ایمان لانا ہے، آپ کی اطاعت و فرما برداری فرض کی گئی، ہدایت آپ کے قدموں پر چلنے میں ہے، ہدایت آپ کے نقش قدم میں رکھی گئی، ثابت قدمی اور صراط مستقیم آپ کا تابع کر دیا گیا. یہ اتنی بڑی مبارک زندگی، اور اس کا جب مقابلہ آخرت سے ہوا تو فرمایا آخرت بہتر ہے. یہ حکمت ہے کہ پیغمبر کے اتنے بڑے منصب کے ساتھ آپ کو زندگی کم دے دی گئی، بہت تھوڑی زندگی. آپ نے خود کہا نحن اقل اعمارا، ہماری عمر سب سے کم ہے، 63 سال. 63 سال تو بس آدمی ہوش حواس قوا مضبوط ہو جاتے ہیں، 63 سال ہو جاتے ہیں. دریغا کہ برخوان الوان عمر، دمی چند خردند گویند بس. ایک 63 سالہ شاعر کہتا افسوس زندگی کے دسترخوان پر چند بہترین خوراک چنے گئے، اور میں نے ایک کو ہاتھ لگایا، اور جب دوسرے کو ہاتھ لگانے لگا تو مجھے کہا بس وقت پورا ہے، آپ کی عمر اتنی تھی. اب دیکھو ایک شاعر اس طرح کہتا ہے، اس کو پیغمبر کیسے کہتے ہیں؟ نبی کے الفاظ سنو، یہی بات کہی لیکن اور طرح گئی. شاعر غریب تو تخیل میں رہتا ہے، شاعر تو خیالات کا ایک مرکب بناتا ہے اور پھر اس میں سے راستہ نکالتا ہے، اور پیغمبر حقائق اور صدائق کا متصف ہوتا ہے. پیغمبر کی زبان وہی سے چلتی ہے، پیغمبر کے پیچھے پیچھے حق اور صداقت چلتے ہیں. نبی جیسے صادق و مصدوق آسمان کے نیچے زمین کے اوپر کوئی نہیں ہوتا. تو حضرت صحیح مسلم کی حدیث میں اس طرح کہتے ہیں مالی ولید دنیا، مالی ولید دنیا، مجھے دنیا سے کیا کام ہے، انی کرجل غریب، میری مثال ایک اس مسافر کی ہے، یستزل تحت الشجرا، جو دوپہر کے وقت درخت کے چھاؤ میں لیٹے، ثم راہ عنہا وترکہا، پھر وہاں سے روانہ ہو جائے، درخت اپنی جگہ رہے، مجھے چھاؤ کا کیا کر، بس وقت پورا ہے. مسافر شب سے اٹھتا ہے جو جانا دور ہوتا ہے. کیا شیرین الفاظ میں بیان کیا، پوری زندگی کو ایک سفر کہا، اور تھوڑی سی آرام راحت اور لذت کی گھڑیوں کو مسافر کے آرام کہا. مسافر اسٹیشن سے دل نہیں مانتا، وہ گاڑی کے انتظار میں ہوتا ہے. مسافر ایئرپورٹ پر بیٹھنے کو سعادت نہیں سمجھتا، وہ کہتے فلائی وقت پر ہونا چاہیے. مسافر بس اسٹینڈ پر اور مطلوبہ سواری کے انتظار کو مقصد کا ذریعہ سمجھتا ہے، مقصد نہیں سمجھتا ہے. انی کرجل غریب یستزل تحت الشجرہ،
सुमराहानहा वतरकहा, और आपकी तबीयत मुबारक पर कितना जबरदस्त असर है। या रब सल्ले वसल्लम अलैह, खुदाया हमारे पैगंबर पर दरूद व सलाम की रहमतों की बारिश हो। क्या जबरदस्त बातें आप फरमाते, कोई कर नहीं सकते ऐसी बात। आपने बकरे के दस्ते चार तैयार करवा के और उम्मुल मोमिनीन को दिए पकाने के लिए, वो पक गए। और हजरत तशरीफ लाने से पहले पहले एक फकीर आया, भीख मांगा, उम्मुल मोमिनीन ने एक दस्ता और सालन प्लेट में डाल के भेज दिया। दूसरा फकीर आया कि मैं भूखा हूं, मैंने खाना नहीं खाया, उम्मुल मोमिनीन ने दूसरा दस्ता और सालन प्लेट में डाल के बाहर भेजा। तीसरा आया, एक रह गया। हजरत नमाज से फारिग हुए, तशरीफ लाए, उम्मुल मोमिनीन से कहा, आयशा वो बकरे के दस्ते हैं जो पके थे? हाँ। उन्होंने कहा, हजरत तीन खत्म हो गए, एक बाकी। आपने कहा, हां ऐसा नहीं कहते, वो तीन जो खुदा के नाम पे दिए वो बाकी है, और ये एक जो हम इस्तेमाल करें ये खत्म हो जाएगा। कैसे दुनिया से तवज्जो हटा के और आखिरत को सामने ला रहा है। फरमाया आयशा, वो तीन जो दे दिए अल्लाह के नाम पर वो रहेंगे, उसका हमें मकाम मिलेगा, सवाब मिलेगा, अल्लाह की खुशी मिलेगी, और अपनी जरूरत के लिए जो इस्तेमाल कर रहे हैं ये खत्म हो जाए। और अंसार ने बकरी जबह की, और बहुत अच्छा गोश्त जो उसमें था वो तैयार करा के हजरत की खिदमत में ले आए। हजरत ये आज पकवाए आप, और बड़े शौक से खाए। आप मुस्कुराए, आपने फरमाया, हमसे जन्नत की नेमतों का वादा हुआ है, वो वादा याद आता है तो ये जहर हो जाता है। वो बहुत जबरदस्त है। और फिर हजरत आयशा को इस तरह फरमाते हैं कि आयशा, ये गोश्त पकाओ और इसमें शोरबा ज्यादा बनाओ, जब ये पक जाए मोहल्ले में तकसीम कर लो, ताकि दो की जगह चार घरों में, चार की जगह दस घरों में पहुंच जाए। लोग तो कहते हैं कि अच्छा पकाओ कि आप और हम मिलके खावे। हजरत ने कहा, नहीं, अच्छा तब होगा जब ज्यादा लोग इसमें शरीक हो। और आपने कानून जिक्र किया, तो आम उल वाहिद यकफी इसनैन, एक आदमी का खाना दो आदमियों के लिए काफी हो जाता है, और तो आम उल इसनैन यकफी अरबा, दो आदमियों का खुराक वो चार के लिए काफी होना चाहिए। बहुत ज्यादा पेट भरने की हाजत नहीं, कुछ कमी रखने में खुदा की नेमत का शुक्र ज्यादा अदा होता है। नीम नानी गर खुरद मर्दे खुदा, आए हाय शेख सादी कैसे नक्शा पेश कर रहा है। नीम नानी गर खुरद मर्दे खुदा, बदले दरवेशा को नदनी में दिगर, अल्लाह के नेक बंदे को आधी रोटी मिले वो भी आधी करके आधी औरों को दे। नीम नाने गर खुरद मर्दे खुदा, बजल दरवेशा को नदनी में दिगर, पादशाह गर बगीरद मुल्क रा, हम जो ना दर फिक्र अकली में दिगर। दुनिया के लोग, दुनिया का बादशाह अगर एक पूरे मुल्क का मालिक बने, वो कहेगा साथ वाला मुल्क भी मेरे हवाले करो। वो शेर नहीं होता, दुनिया परस दुनिया से कभी भी शेर नहीं होते। हदीस में फरमाया, ऐसा पेट सिवाय कब्र की मट्टी के किसी चीज से नहीं भरा जाएगा। तौबा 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 तौबा, पादशाह गर बगीरद मुल्क रा, हम चो ना दर फिक्र अकली में दिगर। अल्लाह अल्लाह, कितना फर्क है वादे। वो आधी रोटी में भी औरों का हिस्सा करता है, इसका पूरा मुल्क भी तंग पड़ गया है। चंद इसका टोला और इसका कासा लेस और इसके चमचे और कड़चे, वो जो चाहे करे, बाकी तड़पते रहे रोते रहे, शर्म तुमको मगर नहीं आती।
मुल्क को ऐसा इस्तेमाल करते जैसे इसके बाप की मौरूसी जायदाद है, और जो भी इस सीट तक पहुंचता है वो कहते हैं मुझसे ज्यादा तवाना कोई नहीं है। और फिर जब पकड़ होती है तो फिर कांटों में और गलियों में और दीवारों के पीछे अब दौड़ने की जगह तंग हो जाती है, ऐसे तेज भागते हैं। सच कहा है मौलाना रूम ने कि हल्के अतफालंद जुजमर दे खुदा, ये जो दुनिया के सवार टट्टू होते हैं इनकी समझ बच्चे से भी कम होती है। बच्चा खिलौने बनाता है उसको ये पता नहीं थोड़ी देर में टूटने वाली है, खत्म हो जाएगी। जहान बिरादर नमानद बकस, दुनिया तो किसी के साथ रहेगी नहीं। जहान बिरादर नमानद बकस, दिल अंदर जहां आफरी बंदो बस। इसी दुनिया में दुनिया पैदा करने वाले से दोस्ती लगा लो, मकुन तक बर मुल्क पाए व पुष्त, के बेसियार कस्तूत परवर द कुश्त। इस दुनिया और उसके ओहदे पर, इस दुनिया और उसकी वजारत पर, इस दुनिया और उसके चहल पहल पर बिल्कुल एतमाद न करना। तुझ जैसे बड़ों को पाला फूसा, जब जवान हुआ वजीर साहब बहुत आगे पीछे हो गया तो कहा चलो रेलगाड़ी घसीट लो, अब देखा जाएगा। ये बहुत दिनों से पंचर कड़ी है, अब आप इसको घसीटने शुरू कर ले। वो किसी बादशाह को माजूल करके उसके गले में हड्डियों का हार डाला तो वो हंस पड़ा। किसी ने कहा क्यों का हड्डियां तो है, बदबू नहीं आ रही। वो इस काबिल था कि उन हड्डियों से बदबू भी आती, क्योंकि शर्म और हया बड़ी नेमत है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं गुज़िश्ता अंबिया अलैहिस्सलाम के बेहतरीन अखलाक में से जो बात अब तक मौजूद है, आप फरमाते हैं गुज़िश्ता अंबिया के बेहतरीन अखलाक में से जो बात अब तक मौजूद है वो ये है, इजाफात अकल हया फफाल माशेता, जब तुझ में हया ही ना हो तो जो चाहो बकते फिरो। उलमा ने मिसाल दी है ना कि एक शख्स रात को कराह रहा था, एक छोटी सी बच्ची थी घर में, वो आ गई। अब्बू जी क्यों आप रो रहे हैं? उसने कहा बीबी मुझे कुत्ते ने डसा है, कुत्ते ने काटा है। कहां काटा है? ये अंगूठे में, उससे तकलीफ हो रही बहुत। कहा कुत्ते ने कैसे काटा? कहा मेरा अंगूठा दांतों में पकड़ा और जोर दे दिया। कहा कुत्ते के कितने दांत होते? उसने कहा 6 या 8-10। कहा आपके कितने दांत है? कहा 32। कहा आपने क्यों नहीं काटा? तो उस बुजुर्ग ने कहा बीबी वो इसलिए काट रहा था कि वो कुत्ता था, मैं इसलिए नहीं काट सका कि मैं कुत्ता नहीं था, इंसान था। दुनिया में दोनों इंसान रहते हैं, हिरन भी आबाद है, बकरियां भी रह रही है, खिंजीर और कुत्ते भी दुनिया के अंदर आबाद है। ये कायनात है, मुख्तलिफ अशिया से मुजयन है। इंसानी जिस्म को देखो, जिंदगी को देखो, इसमें कितने अतवार हैं, कितने अतवार हैं। व खलकुकुम अतवारा, किस्म किस्म अहवाल पैदा हुए हैं। अल्लाह से खैर व आफियत व खैर सगाली की दुआएं की जाए, बुरे अहवाल व अतवार से पनाह मांगी जाए। हल अताल इंसान हीनु मिन अद्दहर लम यकुन शैयम मज़कूरा, यकीनन आ चुका है इंसान पर एक वक्त ऐसा कि ये काबिल जिक्र न था। कहते हैं बर्थडे, सालगिरह, क्या मतलब है? इस तारीख को 85 साल बुजुर्ग, नाम लेना ठीक नहीं है, वो पैदा हुआ है। अच्छा जी, वो पैदा हुआ तो क्या हुआ था? चिलांगे मार रहा था, हेलीकॉप्टर से नीचे उतरा था। किस तरह पैदा है? शर्म नहीं है, ये बर्थडे और ये सालगिरह ये मनाने की चीज है? ये तो अल्लाह फरमाते जिक्र करने का लायक नहीं,
जिक्र करने की जरूरत क्या है कि ये इतना सा था, खून में डूबा हुआ था, दाएं उसको उठाई हुई थी, कपड़े से साफ कर रहा था, इसके जिस्म के किसी हिस्से का इसको कोई पूछ नहीं थी न समझ थी। हलताल इंसान, वह इंसान पर ऐसा वक्त भी आ चुका है, लम यकुन शयम मस्कूरा, कि ये जिक्र करने का लायक नहीं था। इसलिए इस्लाम में शुक्र के अहकाम है। जब बच्चा पैदा हुआ तो उस दिन कोई अहकाम नहीं, क्या अहकाम है? अजान दे दो, कोई एक फर्द दे सकता है। उलमा लिखते हैं मर्द ना हो तो औरत भी दे सकती है, खुदा का नाम औरत ले सकती है। गुट्टी देनी है, कोई भी नेक सालेह बंदा करीब में हो, वो खजूर शहद अच्छे कलिमात जिक्र औरात करके मुंह में लुआब के साथ मिला के बच्चे की खैरियत जिंदगी सलाह फलाह की दुआ करके उसको मुंह में चटा लें। उलमा ने अजीब बात लिखी है कि अल्लाह का नाम ले ले कुछ देर तक, आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ पढ़ ले, कोई आयत पढ़ ले, दुआएं मांगे, तो उससे जबान में खैर के आसार आ जाएंगे, वो मुंतकिल हो जाएगा। और अगर आप गुस्से में हैं, नाराजगी में हैं, बुरा भला कह रहे हैं, परेशान हैं, तो आपके लुआब में सेंक क्या है, जहर है, ना दे बच्चे को गुट्टी में, पहले इसको ठीक कर ले। बच्चा बखैर वाफियत सातवें दिन तक पहुंच गया, देखें वो पहले दिन को छुपा लिया है, सातवां दिन हो गया, तो यो अक्व अनिल गुलाम है, योमा साबे विलादती ही, हदीस शरीफ बुखारी मुस्लिम तिर्मिजी में है, सातवें दिन बच्चे के बलाएं और आफात हटाए जाएंगे। अक्का अकीका अक्का अक्का या ओक्को के माने बाद यो बाएदो, अकीक के माने हैं बईद, यो अक्को आन हो युत्फो अन हो बलाया हो, हर हर बाल के साथ बला और आफत दुनिया में आती है, उनको हटाने के लिए लड़के की तरफ से दो बकरे और लड़की की तरफ से एक बकरा बतौर शुक्र के साहिब तौफीक के लिए सुन्नत करार दे दिए गए। सातवें दिन आगे इख्तियार है, तीन चार दिन, तीन चार काम उस दिन करने हैं, लड़के की तरफ से दो बकरे, लड़की की तरफ से एक बकरा। ये कहना ठीक नहीं है कि लड़के की तरफ से बकरे और लड़की की तरफ से बकरी, ये गलत बात है। और दूसरा ये कि वो नाम जो पहले तजवीज हुआ था आज उसको पुख्ता करना है, ऐलान करना है। ऐलान किसी रेडियो पाकिस्तान से नहीं, न मस्जिद के लाउड स्पीकर से, बस जिस जगह की का और रिश्तेदार घर वाले हैं उनके सामने कह कि भाई यही नाम पुख्ता कर दिया, यही इसी नाम से पुकारेंगे। दो काम हो गए, तीसरा काम यह कि बच्चे के बाल सर के वो उतारे जाए किसी पाक साफ आदमी से, पाक साफ उस्तरे से, और वो बाल सोने या चांदी से वजन करके फुकरा और मसाकीनी मुस्लिमीन को तकसीम कर दिया जाए। हकीका पूरा हो गया, अब गोश के तीन हिस्से कर लो, एक अपना रखो, एक रिश्तेदारों को बेच दो, एक मसाकीन फुकरा को दे दो, औला व अफजल। जरूरत शदीद है, दावत करनी है तो सारा पका लो, लोग पका हुआ खा लेंगे, दिल चाहता है तो सारा किसी मदरसे में बैठ दो, बजाय लोगों के फुकरा व मसाकीन इलम तुल्लाबी दीन खा ले तो और औला अफजल है। लेकिन अकीका सदका नहीं है, अकीका शुक्राना है। अशुक्र लका वले अकीका, शुक्र तो आपके लिए है, आपके अजीज व अकारिब और अहले मोहब्बत के लिए। उसकी हड्डी न तोड़ी जाए, उसको ऐसा काटा जाए, इसको ऐसा काटा जाए, कुल्लु खुराफात व बकवास। अहकामुल मौलूद में इब्नुल जोजी ने लिखा है ला असल लिहाज़ल खुराफा, ये भी बुनियाद बातों की कोई हकीकत नहीं है। मस
मस्जिद में भी कोई कैमरे वाला है क्या? क़यामत के करीब मस्जिदों में नाच गाना होगा, तो यही होंगे ना, यही लोग होंगे नाच गाने वाले। ये वही नचैया आए हुए हैं, वही गाने वालों से पैदा होते हैं। तो गविये की औलाद अगर मस्जिद में हो या क्लब में हो, वो एक जैसे रहती है। वो मस्जिद में कुरान शरीफ पढ़ता है तो भी कंधे हिलाता है, क्योंकि उसकी मां नाच चुकी है तो वो मश कर रहा है, वो बाज नहीं आता। इसलिए तो कहते हैं कि असल से खता नहीं और कमसल से वफा नहीं। बदजात और कमसल अच्छी मजलिसों को भी बुरा कर देता है। उसकी फितरत पलीत और गंदी, उसे न मस्जिद के आदाब, न इलम का तकद्दस, न ये ख्याल कि भाई ये हराम नाजायज काम है। उसने तो अपना तीन पांच करना है। सच कहा है किसी ने कि हलाली बहुत चाहिए और हरामी तो एक बहुत है, वो सारी सफ को सारी मस्जिद को गंदी कर लेगा। तौबा और इस्तग़फ़ार की जरूरत है। मस्जिद में मोइयां बनाना, तस्वीरें लेना, ये सब नाजायज और हराम है। नाजायज और हराम का क्या मतलब है? जैसे शराब पीना नाजायज और हराम है, जैसे जेब काटना नाजायज और हराम है, जैसे जिना करना नाजायज और हराम है। बुखारी शरीफ में किताब उन निकाह के अंदर इब्ने अब्बास ने जब ये मसला बयान किया कि एक वक्त में शदीद जरूरत के पेश नजर एक ज्यादा से ज्यादा दो सह गुनाह में मुबतला होने का अंदेशा हो तो तीन आखिरी चार औरतें रखने की इजाजत है, इससे ज्यादा नहीं। इससे ज्यादा की इजाजत नहीं है। तो इब्ने अब्बास से शागिर्द ने पूछा कि अगर कोई पांचवी शादी कर ले, चार मौजूद है पहले से, पांचवी कर ले, तो उन्होंने कहा का न कहा उम्महू औ उख्तहू औ बिंतहू। ये पांचवा निकाह उसने मां के साथ किया है या बेटी के साथ किया है या बहन के साथ किया है, ऐसा समझे। नाजायज तो इस तरह ही होता है। पांचवा निकाह जब मुनकिद नहीं है, शरीयत कहती है होता ही नहीं है, तो जो इसने कर लिया निकाह नहीं हुआ है, ये मां के साथ जिना कर रहा है, बेटी के साथ मुंह काला कर रहा है, अपनी बहन के साथ लगा हुआ है। बुखारी शरीफ किताब उन निकाह। तो इससे मसला मालूम हुआ कि तीन तलाक जब दे दी जाए एक वक्त में, एक कलमे में, एक मजलिस में, उम्र भर में, तीन साल में, तीन महीने में, तीन पूरा हो जाए, तो कुरान कहता है फला तहिल्लु लहू मिन बाद। तीन तलाक जिस औरत को पड़ चुकी है वो तीन तलाक देने वाले खावन के लिए हलाल नहीं। हत्ता तन के हजव जन गैरा, यहां तक कि कहीं और जाके निकाह कर ले और वहां से तलाक मिल जाए, इद्दत गुजरे और फिर साबिका शख्स से निकाह करना चाहे तो कर सकती है। अगर तीन तलाक हो चुकी है और दरमियान में कोई और निकाह नहीं आया और साबिका आदमी ने वैसे रख लिया जैसे अपनी मां के साथ लगा हुआ है, जैसे अपनी बेटी के साथ लगा हुआ है, अपनी बहन के साथ लगा हुआ है। बुखारी शरीफ किताब उन निकाह। तस्वीर क्या चीज है? तस्वीर क्या है? बुत परस्ती के असास है, गैरुल्लाह के पूजे की बुनियाद है। तस्वीर क्यों लेते हैं? मोहब्बत से। तो पूजा क्यों किया जाता है? मोहब्बत से। आज तस्वीर से प्यार हो रही है, कल उसको साफ सुथरा करके किसी मुबारक जगह रख लेगा। ये तो तस्वीर के दर्जे में, लेकिन इसके बाद जो लोग आएंगे वो उसको फूल डाल लेंगे, खुशबू लगा देंगे, सामने रख लेंगे, फिर अदब के साथ उसके सामने बैठेंगे। और बुत परस्ती दीन अहमद में कई आई नहीं, इसलिए तस्वीर जाना हमने कैचो आई नहीं। तस्वीर हराम ना जायज। जिस घर में तस्वीर हो जीरूह की, जानदार की, या जिस घर में जुनूबी मौजूद हो, गुसल का वक्त है और नहीं नहा रहा, कोई उजर नहीं, या जिस घर में कुत्ता पाला गया है,
खुदा ताला की रहमतों के फरिश्ते उस घर में नहीं आएंगे। देख लो कितने घर घर नहीं है, हकीकत में बुतखाने हैं। कितने मकानात मकानात नहीं है, हकीकत में मंदिर का नक्शा पेश कर रहे हैं। दरमियान में अब्दुल्ला रहता है, अब्दुल्ला तीरी त्राम, अब्दुल्ला राम सिंह। अगर ये अब्दुल्ला मोहम्मदी होता तो ये घर में तस्वीर छोड़ता। जिस फिका में लिखा है कि दाई तरफ या छत में या सामने तस्वीर हो नमाज नहीं होती, उस अब्दुल्ला मोहम्मदी कहते हैं, वो तीरी त्राम नहीं है, वो अब्दुल्ला नहीं है, वो राम सिंह है। सिर्फ नाम मुसलमानों का बदनाम करने के लिए मुस्लिम मुआशरे में रह रहा है। और यही लोग देखे गए कि नाच और डांस सीखने के लिए अपने नाम तब्दील करके हिंदुस्तान जाके बैनुल अक्वामी रकास बन गए, इस्लामी नाम तक तब्दील कर लिए जब मौका मिल गया। और इस्लाम का कोई होता तो इनकी चलत फिरत पर पाबंदी होती। आज मुल्कों के बादशाहान मुसलमानों के नुमाइंदे बनकर नाच गाने वालों को इस्तकबालिया देते हैं और कहते हैं इसका फरोग होना चाहिए, शर्म तुमको मगर नहीं आती। था जो ना खूब बतदरीज वही खूब हुआ कि गुलामी में बदल जाते हैं कौमों के जमीर। हल अताल अल इंसान हीन मिन अद्दहर लम यकुन शैअन मज़कूरा। यकीनन आ चुका है इंसान पर एक वक्त ऐसा कि ये काबिल ज़िक्र न था। इन्ना खलकना अल इंसान मिन नुतफतिन अमशाजिन नब्तली फजअलनाहु समीअन बसीरा। हमने पैदा किया इंसान को रले मिले नुतफे से, क्योंकि इसकी पैदाइश में रली मिली चीज मिली हुई है इसलिए जिंदगी भी दिगर गो है। आए हाय गहे बर तारमी आला नशीन हो, गहे बर पुष्ट पाए खुद नबी न हो। कभी एक घर में शादमानियां हो रही है, कभी उसी घर से जनाजे निकलते हैं, कभी ताज तख्त के मालिक होते हैं और कभी ऐसे कमरों में बंद किए जाते हैं जहां बिच्छू फिरते हैं, मगर इबरत फिर भी नहीं ली जाती। इन्ना खलकना अल इंसान मिन नुतफतिन अमशाजिन नब्तली। हमने इस इंसान को रले मिले मादे से पैदा किया, इस वजह से इसका इम्तिहान सख्त होगा। इसकी पैदाइश में मट्टी भी है, पानी भी है, आग भी है, फल भी है, फूल भी है। इसकी पैदाइश में खून भी है, मनी भी है, लोतड़ा भी है, हड्डी और उसके जर्रात भी है। इन्ना हदैना हु सबीला इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा। हमने इसको तमाम सलीके तरीके समझाए, अब देखना ये कि कौन शुक्र करता है और कौन ना शुक्र बनता है। आए हाय हल अताल अल इंसान हीन मिन अद्दहर लम यकुन शैअन मज़कूरा। मज़कूर ये जिक्र से भी है और ज़कर से भी है। ज़कर अरबी में मुज़क्कर को कहते हैं, मर्द को कहते हैं। यहां बोले मैं यशाओ एनासा व यहां बोले मैं यशाओ ज़ुकूर। लिज़्ज़करे मिस्लु हज़्ज़ल उनसैन। तो अजीब आदत हो गई है कायनात की कि चहल पहल शाइस्तगी धूमधाम उसको मर्द से वाबस्त किया और औरत को कहा कि आप घर पर रहे। वकर नफी बुयूत गुन्ना, घरों के अंदर चिमट के रहो। यह नहीं कि लाउडस्पीकर लगा लो और उससे मीलादे पढ़ने लगो। औरत की आवाज पर शरान पाबंदी है, इसलिए औरत अजान नहीं दे सकती, इकामत नहीं कर सकती, अल सही इमाम नहीं बन सकती, क्योंकि किरात के लिए आगे बढ़ना है।
खिरात के लिए आवाज उठा दी। सवाब समझते हैं और फिर दीन मुहम्मदी के खिलाफ करते हैं। तासिर रसूल व तुज़हिर हुब्बहू इन हाज़ा फिल फ़िआल बदीऊ। मोहब्बत रसूल का दावा करते हो फिर उसके खिलाफ चलते हो। खुदा की कसम ये जिंदगी के अजायब में से है। लौ काना हुब्बुका सादिकन लअतअतहू। अगर आप मोहब्बत में सच्चे होते। इन्नल मुहिब्ब लिमन युहिब्ब मुतीउ। तो कभी भी कुरान और सुन्नत के खिलाफ न करते। हजरत आयशा को, हफ्सा को, उम्मे हबीबा को, अस्मा को, तमाम बीबियां पैगंबर की, उनको कहा, पैगंबर की बेटियां जैनब, रुकैया, कुलसूम, फातिमा को कहा, या अय्युहन नबी कुल अज़वाजिक व बनातिक व निसाइल मोमिनीन। ए पैगंबर अपनी बीवियों से कहे, अपनी बेटियों से कहे, आप अपनी बीवी और बेटी को क्यों नहीं कहते कि घर में आराम से रहो, पर्दा ओढ़ लो, बुरके और चादर के बगैर कदम न रखना। आप लाउड स्पीकर लाके लगाते हैं कि पूरे मोहल्ले उसकी आवाज सुने और उसका नाम रखते हैं मीलादुन्नबी। शर्म नहीं आती, ये मीलादुन्नबी है, ये बगावत और नबी कर रहे हैं आप। कहीं फातिमा, आयशा, अस्मा, उम्म सुलेम, हफ्सा, इनका, इनकी आवाज भी कहीं सुनी गई है? कौन से दीन पर चल रहे हैं आप? अपने घर वापस आ। कहीं ऐसा ना हो कि हाथ उठाए हैं मगर लब पर दुआ कोई नहीं, की इबादत भी तो वो जिसकी जजा कोई नहीं। आप मीलाद उनसे पढ़वाते हैं और आप इंतजाम में लगे हुए हैं, वो नाते पढ़ रही है। बेशक हम्द खुदा करे, नात नबवी करे, जिक्र विलादत और सीरत नबी करे, लगन इतना कि औरतें सुन ले, मजलिस खुद सुन ले। अल्लाहु अकबर, अस्तग़फिरुल्लाह। पैगंबर को कितना एहसास था। हदीस शरीफ में है, हजरत तशरीफ फरमाते और बीबियां तशरीफ फरमाती, हफ्सा व उम्मे हबीबा। हालांकि पैगंबर की बीवियों के लिए कुरान कहता है वह अज़वाजुहू उम्महातुहुम, नबी की बीवियां उम्मत की माएं हैं। हमारी मां का मां होना लोग गवाह है और पैगंबर की बीवी का हमारी मां होना खुदा गवाह है। हमारी मां का मां होना इसका एक महल्ला गवाह है और पैगंबर की बीवी का उम्मत की मां होना कुरान पाक जैसे आसमानी किताब गवाह है। और वो बुजुर्ग सहाबी आने लगे, अब्दुल्लाह इब्ने उम्मे मक्तूम, नाबीना, हजरत की खिदमत में आ रहे थे। उनको तो पता नहीं था कि बीबियां तशरीफ फरमाए। तो आपने बीबियों से कहा, एहतजबा, पर्दे में चली जाओ, अंदर मर्दों के आने का वक्त हो गया। तो उन्होंने कहा, आमाल आयुफ से रोना, वो तो नाबीना है, देख भी नहीं रहे, वो भी एक तरफ बैठ जाएंगे और हम भी बैठे होंगे। आपने कहा, अफाम यावान अंतुमा, क्या तुम भी अंधियां हो? या दवा तो अनफ से कुन्ना, ए जान की दुश्मनों, फौरन पर्दे में जाओ। पैगंबर से औरतों का पर्दा सीखो, अखलाक सीखो, जिंदगी सीखो, औरतों को शरी बुरका दो, हिजाब दो, उनकी आवाज को घर तक महदूद कर लो, उनके तमाम अतराफ और अदाए हयात को पैगंबराना हैसियत से और पैगंबराना कानून के अंदर कर दो। ये है मीलादुन्नबी, ये है सीरतुर रसूल, ये है सवाब का मकाम और मर्तबत। अल्लाह ताला पूरी उम्मत को हुदूद व आदाब दीन का लिहाज करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो जो आवाज सुनने आगे आ रहे हैं वो नमाजियों का ख्याल रखें। घरेलू लड़ाई झगड़े और परेशानियों से निजात के लिए सूरह तगाबुन को जो वजीफा बताते हैं, वजीफा क्या है और किस तरह है? 41 मरतबा पहले पढ़ ले और फिर हमेशा 24 घंटे में एक दफा अपनी मुश्किलात के लिए पढ़ा कर।
मेरे लिए और मेरी दादी की तबीयत के दुरुस्त होने के लिए दुआ फरमाए। अल्लाह पाक दोनों की तबीयत दुरुस्त फरमाए। हाफिज नजर अहमद साहब ने कुरान का तर्जुमा किया तो उसको पढ़ सकते हैं, मुझे मालूम नहीं कि नजर अहमद साहब ने क्या लिखा है। नुस्खे का एक आदत भेज दे, देख लेंगे इंशाल्लाह। फजर की नमाज के बाद की तस्बीह, असर की नमाज के बाद की तस्बीह कुरान मजीद से साबित है या नहीं, अगर मौजूद है तो कौन सी जगह पढ़े। फजर की नमाज के बाद कोई तस्बीह नहीं, असर की नमाज के बाद कोई तस्बीह ऐसी नहीं जो कुरान से साबित हो। इतना साबित है कि सुबह और शाम अल्लाह का जिक्र करें। जिक्र वाज भी है, दुआ भी है और तस्बीहात भी है। आपने जिस तईन के साथ पूछा है ऐसा कोई नहीं, मौजूद नहीं। शम्सुल मारिफ औराद वज़ाइफ की किताब है, कुछ चीजें उसमें सही भी है और कमजोर भी है। एक आदमी बकरा मकरूह वक्त में कजा उमरी पढ़ता है, मकरूह वक्त में सिरे से नमाज होगी नहीं, ये नहीं कि मकरूह होगी, मकरूह औकात में कजा नमाज अदाई नहीं होगी। इल्ला असर योमी ही, हाँ आज असर अगर किसी ने नहीं पढ़ी और सूरज डूबते वक्त का लम्हा मिल गया तो ये पड़ेगा। अगर किसी हाफिज ने पेशाब के कतरों की बीमारी की वजह से अच्छी तरह पेशाब करके पाक साफ नमाज पढ़ाई लेकिन नमाज के दौरान में कतरे गिर पड़े तो क्या नमाज हो जाएगी? नहीं, नमाज फासिद हो गई। उसको आइंदा इमामत नहीं करना चाहिए और ऐलान करे कि भाई नमाज दोबारा पढ़ लो। आ हजरत ने कौन सी पगड़ियां पहनी है और बाज मरतबा कौन सी पगड़ियां, हमारे अल अहसन में पगड़ी पर मुकम्मल मकाला आया है, वो ले लो, उसको पढ़ो। सूरह गाशिये में इल्ला मन तवल्ला व कफरा, दोनों लफ्ज गलत लिखे। तवल्ला तोलिया की तरह लिखा है और कफरा को कफरा खौफ से लिखा है, काबिल इतना बड़ा है। कोना के गोलो छो खबर पार हो छो, हाल तो ये है कि कफरा की काफरा काफ के साथ लिखा है। तौबा, पहले अपने रस्मुल खत सही कर लो, यहां भेजने के लिए किसी इंसान से लिखवाया करो। हमारे जब कारी हजरात के पीछे बच्चे कुरान हिफ्ज कराते हैं तो बच्चे घर वाले उस्ताद को कपड़े पैसे वगैरह देते हैं, अगर लेना जायज है तो किस एतबार से, अदाया है, सौगात है, फतावे बजाजिए में लिखा है कि बाज मुल्कों में रिवाज है कि कारी साहिबान को ईदी देते हैं, फरमाया वो भी देना चाहिए। सुना है कि आपने तालीमी दौरान मौलाना तौला शाह बुखारी को आपने देखा है, एक दफा हजरत तशरीफ लाए दारुल हक्कानिया कोड़ा खटक बीमारी के आलम में, तकरीर भी सुनी है मैंने। गैर मुकल्लिद कहते कि इमाम बुखारी हदीस में अबू हनीफा से बड़े हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इमाम अबू हनीफा के शागिर्दों के शागिर्द हैं। इमाम अबू हनीफा को कितनी हदीसें याद थी, मुज्तहिद को मुकम्मल दीन अजबर होता है। मुज्तहिद के यहां हदीसों की तादाद नहीं होती है, इस्तेदाद होती है। किसी किताब का नाम बताए मुतकद्दिमीन में से, मुतकद्दिमीन में से इमाम मोहम्मद की मुअत्ता सबसे मोतबर किताब है। अगर बीवी अपने शोहर से जबरदस्ती कहे कि मुझे तलाक दो तो वो शोहर ये कहे कि अच्छा देता हूं या दे दूंगा, ये न कहे कि दे दी, देता हूं मैं तो खतरा है, लेकिन अगर उसके साथ कहा कि दे दूंगा तो नहीं होगी तलाक, क्योंकि ये अहद तलाक है, वाद भी तलाक है, वो कोई तलाक बगैर सीगे माजी या बाद सूरतों में हाल के वाक़े नहीं होती। गैर मुकल्लिद कहते हैं कि बुखारी में रिवायत है कि नमाज जनाज़े में सूरह फातिहा पढ़ना सुन्नत है, उसकी वजाहत कर दे। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास की राय है और किसी की नहीं है। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास कभी कभी अपने फेल को भी सुन्नत कहते हैं और फातिहा बतौर दुआ के पढ़ना दुरुस्त है जनाजे में। ये रिवायत तो गैर मुकल्लिदों के खिलाफ है क्योंकि वो नमाज में सूरह फातिहा को फर्ज समझते हैं और वहां आता है लितालमु अन्नहा सुन्ना कि ये सुन्नत है, तो ये इस रिवायत जो उन्होंने पेश की है जनाइज की, ये गैर मुकल्लिदों के खिलाफ रिवायत है क्योंकि फातिहा का नमाज में सुन्नत होना तो साबित हुआ, फर्ज होना साबित नहीं हुआ। किसी आदमी ने एक मुर्दे की नमाज जनाजा पढ़ ली और अगर दोबारा उसी की नमाज जनाजा हो तो दोबारा शरीक हो सकता है। हुक्म तो ये है कि सलातुल जनाजत ला तो आदो, जनाजे की नमाज दोबारा न पढ़ी जाए। लोग हीला करते हैं और उनके वली को रोक लेते हैं, वो दूसरी जगह पढ़ा लेता है। ये भी फुकहा ने लिखा है कि जो हजरात एक दफा पढ़ चुके हैं दोबारा शरीक ना हो।
بعض لوگ بطور دعا کے شریک ہو جاتے ہیں. پیغمبر رسول اور نبی میں کیا فرق ہے؟ تقریباً ہم مانا ہے رسول صاحب شرع صاحب قوم ہوتے ہیں اور نبی مطلق وحی والے ہوتے ہیں, اور پیغمبر تو فارسی لفظ ہے. آج کل کی حالت میں جہاد افغانستان پر واضح کی اجازت کے بغیر جانا کیسا ہے؟ آج کل کی حالت میں جہاد افغانستان جانا ہی جائز نہیں ہے, کیونکہ جب تک امیر المومنین اجازت نہ دے جانا جائز نہیں ہے. گاڑی کی قیمت 20 لاکھ ہے, 10 لاکھ میرے پاس ہے اور 10 لاکھ قرض لے کر گاڑی نہ خریدی. بعد میں دو بندوں کے حتمی فیصلے پر وہ شخص مجھ سے گاڑی کا قسط اور اس 10 لاکھ کا منافع لینا چاہتا ہے, کیا اس میں سود ہے یا نہیں؟ جب آپ کو دینا پڑا تو سود ہو گیا. آپ پہلے دن سے ہی سود خور اور سود چھوڑ ہیں, اس لیے اب جرمانہ دینا پڑے گا آپ. جب میں تصویر دیکھ کر نماز پڑھ سکتے یا نہیں؟ تصویر دیکھ کر, تصویر کیوں دیکھتے گئے جیب میں تصویر دیکھ کر نماز؟ یہ نماز ہے کھیل ہے؟ یہ نماز نہیں ہے, کھیل کود ہے. بعض حضرات فرماتے ہیں کہ پڑھ سکتے, غلط کہتے ہیں. ہاں جیب میں رکھی ہوئی یوں مت کہو, یوں کہو کہ نوٹ پر تصویر ہے, یا بعض اوقات شناختی کارڈ میں ہوتا ہے. تو جو تصویر ڈکی ہوئی ہو, نظر نہیں آتی ہو, پرس میں ہو, بٹوے میں ہو, ڈکی ہوئی ہو, اس کا احکام ختم ہو جاتے ہیں. کرایہ دار نے مالک مکان کی ایجاد کے بغیر جگہ دوسرے کرایہ دار کے حوالے کر دی, جواب کی درخواست ہے. کسی کے مکان بغیر ایجاد کے آگے بڑھانا جائز نہیں. آستین کھلے رکھ سینے سے نماز مکروہ ہو جاتی ہے. عالمگیری میں ہے تو ہے, لیکن صفحہ نمبر یاد نہیں ہے. ہے ہی نہیں تو صفحہ نمبر کہاں سے یاد ہو. مطلقاً آستین اتنے بڑے ہونا کہ پورا ہاتھ ڈوب جائے ناپسندیدہ ہے. بتاوے ہندیا میں بھی ہے اور شامی جلپان فصل فی اللباس میں ہے. سلام کے بعد معلوم یہ کرنا ہے کہ یہودی گائے کو ذبح کرتے وقت کون سے کلمات ادا کرتے ہیں. وہ اللہ کا نام لے یا عزیر کا نام لے یا موسیٰ کا, حکم یہ ہے کہ اہل کتاب کا ذبیحہ حلال ہے. ایک آدمی کے 4 بیٹے, ان میں سے ایک پاگل یعنی مجنون ہے, اور وہ آدمی اپنے اس بیٹے کو کوئی جائیداد دے, کیا اس حق ہے یا نہیں؟ جائیداد دے گا اس کو, اس پر خرچ کرے گا. تکبیر تحریم باندھتے ہوئے امام کے ساتھ مقتدی سبحانک اللہم پڑھ سکتا ہے یعنی پڑھے گا؟ جہری سری دونوں میں. جمعے کی اذان فجر کے سامنے جو اذان دی جاتی ہے دونوں کو جواب دینا ہے؟ نہیں, جمعے کی پہلی اذان کا جواب ہے, ممبر کے سامنے ثانی اذان کا جواب نہیں ہے. 4 بھائی ہیں, ان کے کاروبار میں والد خود کام نہیں کر سکتے, کیا ان کے والد دوسروں زکات دے سکتے؟ نہیں, بیٹوں کے مال میں والد کا حق ہے, اور مالدار بیٹوں کے والد ان کے مال کا مالک ہے, لہذا وہ زکات دے گا لے گا نہیں. مولانا محترم عرض یہ ہے کہ اگر ہندو کا جنازہ سامنے سے گزرے تو انا للہ پڑھنا جائز ہے؟ نہیں, جائز نہیں. انا للہ تو صدمہ مسلم کے لیے ہے, صدمہ کافر کے لیے نہیں. آپ نے ایک رسالے میں روح المانی کے حوالے سے لکھا ہے کہ نبی پر درود و سلام پڑھنے کے لیے اللہ کی طرف نسبت ضروری ہے, لیکن تشہد میں السلام علیکم نبی اس میں تو نسبت اللہ نہیں ہے. بس یہ اس حد تک ہے کہ یہی کلمات ہو, اس پر صلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ قیاس جائز نہیں ہے, کیونکہ منصوص پر قیاس منع ہے. یہی الفاظ اسی طرح حکایت انشائیہ جسے علماء کہتے ہیں پڑھے جائیں گے. صلاۃ چاش میں 4 رکعت میں 2 رکعت پر بیٹھ کر التحیات قنازہ بنات تک پڑھنا چاہیے, اور 3 رکعت سبحان اللہ, یہ بہتر طریقہ ہے. کوئی بھی نفل نماز ہو تو پہلے قاعدے میں درود شریف پڑھ لے اور 3 قاعدے میں ثنا پڑھ لے. نالین مبارک کے شرعی حیثیت منع فرمایا ہے علماء نے, کیونکہ اس سے شرک اور بدعت پیدا ہوتی ہے. بعض علماء نے قبر پر ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا درست نہیں ہے, جبکہ آپ نے فرمایا کہ جائز ہے. وہ کہتے ہیں کہ جب مرد سامنے رکھا ہوتا ہے تو اس وقت ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا جائز نہیں, تو دفن کرنے کے بعد کیسے جائز؟ دونوں صورتوں میں جائز ہے, مردہ سامنے ہو تو بھی جنازے میں دعا میں ہاتھ اٹھانا بہتر ہے. ہمارے ہاں تو جنازے کے بعد دعا نہیں ہے, فقہا نے منع کیا ہے کہ میں جنازہ پڑھ لیا لے چلو قبر, اگر کوئی دعا کرنا چاہے تو ہاتھ اٹھائے گا. فتاوی امدادیہ
पहली जेल सफा 550 मौलाना अशरफ अली साहब लिखते हैं, और कब्रिस्तान में तदफीन के बाद दुआ में हाथ उठाना सराहतन साबित है। मुफ्ती रशीद साहब ने भी रुजू किया है, अहसनुल फतावा कदीम जिल्द 4 सफा 404 मुफ्ती साहब लिखते हैं, बुजुर्गों के अदब में कब्रिस्तान में तदफीन के बाद हाथ न उठाना लिखा था, और इसी को बिदत भी कहा था कि कोई हाथ उठाए। अब एक करम फरमा के कहने से देखने में आया कि हजरत ने एक सहाबी की तदफीन के बाद हाथ उठाए और सहाबे से भी हाथ उठाने का कहा, इसलिए साबिका फतवे से रुजू करता हूं। इमदादुल फतवा अहसनुल फतावा जिल्द 4 कदीम अहसनुल फतावा। मालूम होता है कि ज़र्ब मोमिन में बहुत सारे मसाइल खिलाफ हकीकत शाया होते हैं, वो जो आदमी शाया करता है वो अहल नहीं है कि वो मुफ्ती साहब के इलम का अहाता कर ले। इससे ये भी पता चला कि मुफ्ती साहब ने जो लिखा है कि ताजियत में हाथ उठाना बिदत है, वो भी इसी इलम पर मौकूफ था, और जब इससे रुजू हो गया तो उससे भी रुजू हो गया, क्योंकि ताजियत की दुआ में हाथ उठाना बुखारी शरीफ में 3 जगह मौजूद है। अबू आमिर की वफात पर आपने दुआ में हाथ उठाए और दुआ फरमाई, तो मालूम ही हुआ कि ताजियत में हाथ उठाना, मुर्दे की मौजूदगी में हाथ उठाना तदफीन के बाद, और मुतलक दुआ में हाथ उठाना दुरुस्त और सही है, और इसको बिदत समझना नादान है और कमिलम है, या अक्सर ने रुजू किया है। मन आशका फकतम व अफसुम मातमात शे, हजरत मौलाना अनवर शाह ने फैजुल बारी में इसको तस्सी की है, सही सनत तस्लीम किया है, और फरमाए कि इफ्फत और पाक दामनी का बायस है, और इसमें खालिद बिन वलीद का एक वाकया भी नकल किया है। क्या कब्र पर 2 इंच ऊंची दीवार 4 तरफ से बना सकते? बना सकते। कत्ब पहचानने के लिए लगा सकते हैं। कब्र पर हाथ उठाकर दुआ मांगना सुन्नत तरीका है, खिलाफ करने वाले बेइलम है। पगड़ी का सिरा बहुत लंबा रखना नामुनासिब है, आस्तीन की लंबाई टख वो कलाइयों तक काफी है, पायजामा इतना लंबा हो कि टख ने छुपा ले नामुनासिब है, मना फरमाया है मर्द के लिए। अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता अलैका तवक्कलतु वा अंता रब्बुल अर्शिल करीम माशाअल्लाह व कान व मालम यशअलम यकुल ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिललाहिल अलील अलअलम व अन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन कदीर व अन्नल्लाहा क़द हाता बिकुल्लि शैइन इल्म। अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन शर्रि नफ्सी ومن شر كل داب وانت آخذ من ناسیت ان ربی الى صراط المستقیم۔ یہ ابو دردہ کی دعا ہے، اس کی تاثیر ہے کہ صبح یا شام کو پڑھی جائے کوئی حادثہ تکلیف مصیبت نہیں آئے گی، بہت اچھی مبارک دعا ہے۔ اگر کوئی موبائل فون اپنے بھائی سے کہہ دے کہ مجھ پر 3 طلاق ہو کہ میں اپنے گاؤں نہیں جاؤں گا، یعنی مرد کہتا ہے کہ مجھ پر 3 طلاق، اس کو کوئی عورت طلاق دے گی یو خانیے دے گی، तो फिर मेरे लिए क्या होगा؟ मैं घर में कराची में हूं तो मैं क्या करूं؟ बहरहाल ये अल्फाज आपके साफ नहीं है कि मर्द तलाक खाना चाहता है या तलाक देना चाहता है। अक्सर लोग कहते हैं कि हजरत के मंजिल मौजदात है, भीड़ में सबसे ऊंचा, भीड़ में सबसे ऊंचा नजर आना, साया न होना, आगे देखते हुए पीछे का पता चल जाना। ये 2 बातें तो सही है कि आप हमेशा बुलंद नजर आते थे, और ये भी कि आपको नमाज के दौरान पीछे सफे नजर आती थी लोग, और ये मुकाशवतुन मखसूसतुन बिसलाती लमात में शेख अब्दुलक ने लिखा है सिर्फ नमाज तक मखसूस है, लेकिन ये कि आपका साया न था ये गलत है, बुखारी की हदीस में आपका साया मौजूद रहा है। एक इदारे में काम करते हैं, इदारे के अंदर 4-5 जगहों पर लोगों ने नमाज की जगह बनाई है, नमाज के औकात मुख्तलिफ गुरुओं अदा कर दो, जमात भी कराते हैं। इस तरह कई जमातें होती, क्या हर जमात के लिए इकामत दी है? हर जमात की इकामत होना चाहिए। वितर के बाद नफल शव्वाल के रोजे की हकीकत क्या है? वितरों के बाद नफल मना है, शव्वाल के 6 रोजे इमाम अबू हनीफा के नजदीक मकरूह है, सही हदीस से साबित नहीं है, जो रिवायात है वो सब के सब उन पर कलाम है, ज़ईफ और मौज़ू है। किसी मस्जिद में जमात की नमाज हो चुकी है, कुछ लोग बाद में अचानक आ जाए इत्तेफाकन, तो वो जमात सानी कर सकते हैं, जगह से हटकर जहां पहली जमात हुई है तकबीर के साथ नमाज पढ़ लें। इंसान की किस्मत पर असरअंदाज होते हैं, नाम का असर है, लिकुल्लिल्लहू मिन इस्मे नसीब, हर शख्स को नाम से हिस्सा मिलता है। जैसे फरहान है,
फरहान के माने है आरिजी खुशी, इसलिए अदनान उसका सही नाम है अदनान। ये ठीक है कि नामों का बड़ा असर है। अकीका के लिए नर बकरे का होना जरूरी है कि मां दोनों का जायज है, बेहतर नर है। एक दोस्त ने ग्रेबान का बटन खुला रखने का पूछा तो हमने कहा ये सुन्नत है, उसने कहा मैंने पूछा किसी ने नहीं कहा कि सुन्नत जनाब मुफ्ती साहब, इसको आसान लफ्ज में किस दलील से समझाए। तिर्मिजी शरीफ के शमाइल में सफा 19 पर किताबुल लिबास के अंदर आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुला ग्रेबान कुर्रा इब्ने अय्यास रजी अल्लाह अन्हु ने नकल किया है, और फिर वो सहाबी और उनका बेटा गर्मी हो या सर्दी किसी मौसम में भी ग्रेबान खुला रखते थे, कभी बंद नहीं किया, और ग्रेबान खुला में उनके जिस्म के बाल तक नजर आते थे। हजरत शेखुल हदीस लिखते हैं अल्लाह अकबर कि इन बुजुर्गों के इश्क की बरकत से आज ये सुन्नत मौजूद है। ग्रेबान खुला रखना मर्द के लिए जबकि फैशन वगैरह का इरादा ना हो सुन्नत तरीका है, बंद ग्रेबान की कोई दलील नहीं है। बुखारी शरीफ में है कि बंद ग्रेबान बखील की अलामत है। अल्लाह ताला फरिश्ते और इंसानों के आ हजरत पर दरूद भेजने में क्या फर्क है, अल्लाह रहमत नाजिल फरमाते और फरिश्ते भी दुआ करते हैं और इंसान भी कि अल्लाह हमारे पैगंबर का दर्ज बुलंद फरमा। कजा उम्री हर नमाज के साथ जायज। बच्चे स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं, उस स्कूल में असातिज़ा क्रिश्चियन भी गए और मुसलमान भी, वहां बच्चों को पढ़ाना कैसा है? मुसलमान जहां हो वहां पढ़वाओ, अंग्रेजों से नहीं पढ़वाओ, वो तो वैसे ही बिगड़ते चले जा रहे हैं। समय मोता मुख्तलिफी और इख्तिलाफ सहाबा के जमा चला आ रहे हैं, नहीं बाज रात कहने के मुख्तलिफी नहीं है, जबकि बाज कहते हैं नहीं मुख्तलिफी है, ऐसा कहने का ठीक नहीं। गांव के मस्जिद का इमाम हूं, इलाके के लोग किसी दुश्मनी की वजह से मेरे पसंद नहीं करते, अपने लिए मेरे लिए इमाम मुकर्रर किए, हालांकि मेरे परदादा से लेकर मुझ तक इमामती का अंजाम दे रहे हैं, साथ ही इनके गम और खुशी के मौके पर भी उनका साथ दे रहे हैं, और अब मुझे उनके साथ क्या करना चाहिए? बस आप दूर बैठ जाए तमाशा देखते रहे। अगर आप इमामती के अहल होते तो आपको हटा सकते थे, वो ना अहल है इसलिए हटाए गए। जरूरी है कि आपका बाप दादा इमाम था तो आप भी इमाम हो, किसी का बाप दादा गूंगा हो तो पोता भी गूंगा होगा क्या? वो चोर हो तो ये भी चोरियां करता रहेगा, उनमें अहलियत थी, कोई उनको हिला नहीं सकता था। तुम ना अहल हो, खुद अपने खिलाफ प्रोपेगंडे करके इमामत से माजूर हो चुके हैं। जिस मस्जिद में शिरकियात के कलिमात दर्ज हो वहां नमाज न पढ़ना बेहतर है। तिर्मिजी शरीफ जिल्द अव्वल सफा 50। बिदती की मस्जिद में नमाज न पढ़ना बेहतर है। दो रकात नकल जाने की सूरत में कायदे अव्वल में शामिल हुआ, जैसे ही बैठा इमाम तीसरी रकात के लिए खड़ा हो गया तो हमें इमाम के साथ खड़ा होना है, जी हां तहियात नहीं पढ़नी है। एक बयान में अपनी बात फरमाई कि नमाज फज्र असर के बाद आ हजरत मुड़कर बैठते थे, सहाबा की ख्वाहिश होती कि वो हमारे उर्फ देखे, आपने उसकी वजह यह बताई कि वो दोबारा बता दे। आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाजों के बाद जिन नमाजों के बाद सुन्नतें नहीं है मुड़ करके बैठना साबित है, बुखारी में मौजूद है। यह यस्तक़बिलुना बिवुजूहिना, आप हमारे चेहरों की तरफ मुड़ जाते थे, कभी दाएं कभी बाएं, अक्सर बाई तरफ, क्योंकि मेहराब से आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर बाई तरफ है। जोहर की चार सुन्नतें फर्ज से पहले ना पढ़े तो फर्जों के बाद पहले चार फिर दो, दो पहले फिर चार, ये ठीक नहीं है। आ हजरत ने तीनों तरीके से ज्यादातर क्या बनाया, पहले चार फिर दो। आलमगीरी जिल्द अव्वल सफा 112 मुफ्ता भी खोल यही है। मीजान इस्लामी बैंक नहीं है, सूद का अड्डा है। अलफला का भी यही हाल है और अलबरा का भी। किसी भी मौलवी का उसकी सरपरस्ती में होना हराम को हलाल करने की कोशिश है जो हराम ना जायज है। फजर की नमाज बाद जमात पढ़ी, क्या इशराक की नमाज घर जाने के बाद पढ़ सकते हैं? पढ़ सकते हैं। मस्जिद में बैठना इंतजार करना आवला है, जरूरी नहीं। गुस्ल के बाद बदन तौलिया से पोंछना जायज है। कदकामत से सलाह पर आदमी खड़ा हो या इकामत के शुरू में खड़ा हो, क्योंकि कदकामत से सलाह पे खड़ा होना बिदतियों की मुशाबियत है, इसलिए तर्क करना जरूरी है। घर के अंदर फजाइल आमाल की तालीम करना मोहल्ले वाली औरतों के इज्तिमा की सूरत में पर्दे के साथ, या औरत पढ़े या आप फिर पर्दे के साथ पढ़े। औरतों के बीच में शादुल्ला का बैठना जायज नहीं है। पूछना है कि हमारे घर के कमरे में खाना काबा में सभी की तस्वीरें हैं, उनके कोई अहकाम नहीं है। कसदन बेद भी न करें, बाकी उनके कुछ अहकाम नहीं है। इलाके में आगाखानियों की कसरत है, कभी कभी
उनके साथ दीन के बारे में बात होती, उनकी हकीकत के बारे में कोई किताब, आगा खानियत क्या है, मुस्तकिल किताबें लिखी गई है, वो आप पढ़ लें। इस वाक्य में कितनी हकीकत है कि आपने अपने लुआब दहन हजरत सईदना शेख अब्दुल कादर के मुंह में डाला है। शेख अब्दुल कादर जिलानी 471 में पैदा हुए हैं, 561 में मरे हैं। हाजी इलियास कादरी ने लिखा है कि वो बगदाद में पैदा हुए, हालांकि वो गेलान में पैदा हुए, मरे बगदाद में है। तो जैसे इलियास कादरी को पता नहीं, इस शराब को भी कुछ पता नहीं है। हजरत शेख साहब तो आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 500 साल बाद आए, तो उनके मुंह में कहां से लुआब डाल लिए। हजरत इमाम अज़हर अबू हनीफा की लिखी हुई कोई किताब जो अब भी मौजूद हो, इमाम अबू हनीफा की किताब किताबुल आसार अबी यूसुफ, किताबुल आसार मोहम्मद मबसूत ज़ियादात, असैरुल कबीर, असैरुस सगीर, जामुस सगीर, ये तमाम किताबें जो मोहम्मद अबू यूसुफ की है, शेख जैदुल कोसरी ने किताबुल आसार के मुकदमे में लिखा है, ये सब अबू हनीफा की किताब है। अगर आपसे कोई ये पूछे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी जिल्दों में किताबें लिखी हुई है, फिर आप क्या जवाब देंगे। अगर आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किताब न लिखने से नबूवत पर असर नहीं पड़ता, इस तरह इमाम आजम का खुद न लिखने से मनसब इमामत में कोई कमी नहीं हो रही। वैसे हजरत की किताबें थी, क्योंकि मीजान उल एतदाल में इमाम शाफी ने कहा है, मन लम युमअन नजरा फी कुतुब अबी हनीफा फला रुसूख लहू फिद्दीन, जो इमाम अबू हनीफा की किताबें तवज्जो से ना पढ़े उसका इलम पुख्ता नहीं होगा। इमाम शाफी के हालात में मीजान उल एतदाल में ज़हबी ने लिखा है, हिज्जाज इब्न यूसुफ जालिम था और आदिल भी था, मुसलमान जराइम पेशा मरा है, उम्मीद है अल्लाह उसके साथ अफ़्फ़े का मामला कर लेगा। हम घर के सिलसिले में बहुत परेशान है, अल्लाह आसान फरमाए। सुबह सरहद बदख्शान खुशसाली है, अल्लाह बारान रहमत फरमाए। मेरे यहां दो बेटों की विलादत हुई, दूसरे बेटे की आपसे गुजारिश के नाम तजवीज फरमाए, बस जुमेरात नाम रखो, कल जुमेरात थी तो जुमा खान नाम रखो, नाम आप तजवीज कर ले, हम दुआ करेंगे इंशाल्लाह। बहुत सारे नाम दर्स बयान में आ गए, उनमें कोई चुन लो। मेरे हक में दुआ कराए तमाम नमाजियों से, मैं बहुत परेशान हूं, नमाज 5 वक्त की बाजमात पढ़ता हूं, अल्लाह से दुआ करें कि मैं बाजमात ही अदा करूं। हमेशा मैं इस वक्त परेशानी में गिरा हुआ, जब से मैं शादी की है बहुत नुकसान हुआ है। बस सवाल यह कि बीवी पसंद आई या नहीं, ये बताओ। अगर बीवी पसंद आई तो नुकसान नुकसान नहीं है, और अगर बीवी पसंद नहीं आई तो जमीन में धंसते चले जा रहे हो, गर्क हो गए। दुआ करेंगे, कसरत से इस्तिग़फ़ार पढ़ो। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, नस्तग़फिरुकल्लाहुम्मा व नस्अलुकस्सलाम व अल-आफ़िया, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह, लहुल मुल्क व लहुल हम्द व अला कुल्लि शैइन क़दीर। जिसने बहुत परेशानी का जिक्र किया है, इसके लिए दुआ फरमाए, अल्लाह ताला इसकी सारी परेशानियां दूर फरमाए, तमाम गुमूम हुमूम कर्ज देन सब उतार ले, और इसके घर जिंदगी खुशियों से भर दे, और इसको अल्लाह से मांगने की खुदाय तौफीक अता फरमा। तमाम परेशानों को या अल्लाह इस्तिग़फ़ार पढ़ने की तौफीक अता फरमा, आयत करीमा पढ़ने की तौफीक अता फरमा, दरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक अता फरमा, खैर खैरात करने की तौफीक अता फरमा, जिनसे तमाम बीमारियां दूर होती है, मसाइब छटते हैं, शदाइद नरम पड़ते हैं, दुश्मनियां खत्म होती है, घर बार जिंदगी मोहब्बतों से लबरेज होती है। खुदाए परेशान हालों की परेशानियां दूर फरमा, बीमारों को सेहत व शिफा अता फरमा, मुसलमान मरहूमीन की बख्शिश फरमा। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।